मैं एक नदी के किनारे पीठ करके खड़ा हूँ। पानी में स्वतंत्र रूप से बहती हुई कोई वस्तु मेरी बाईं ओर से दाईं ओर जा रही है। नदी पश्चिम से पूर्व की ओर बह रही है, तो मेरा मुंह किस ओर है? ए उत्तर, बी दक्षिण, सी पश्चिम, डी पूर्व। सही जवाब है ऑप्शन ए उत्तर। दमा एवं खांसी के रोगों में काम आने वाली औषधि इफेड्रिन किससे प्राप्त की जाती है? ए पाइनस, बी जूनिपेरस, सी साइकस, डी इफेड्रा। सही जवाब है ऑप्शन डी इफेड्रा। पन्ना में किस नदी द्वारा बनाए गए ढेर से हीरे प्राप्त होते हैं? ए भागेन नदी, बी पन्ना नदी, सी यमुना नदी, डी मोरहर नदी। सही जवाब है ऑप्शन ए भागेन नदी। गंडक नदी का उद्गम स्थल निम्नलिखित में से कौन सा है? ए गंडक हिमनद, बी गंगोत्री हिमनद, सी त्रिशूली हिमनद, डी मुस्टोंग हिमनद। सही जवाब है ऑप्शन डी मुस्टोंग हिमनद। किस देश में कुल क्षेत्रफल का सर्वाधिक प्रतिशत वनाच्छादित है? ए जापान, बी सूरीनाम, सी गुयान, डी इंडोनेशिया। सही जवाब है ऑप्शन बी सूरीनाम। झारखंड से होकर कितने राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरते हैं? ए 13, बी 15, सी 23, डी 35। सही जवाब है ऑप्शन ए 13। कमरा फर्श नदी? ए मछली, बी मगर, सी तल, डी पानी। सही जवाब है ऑप्शन सी तल। वोल्टेज स्टेबलाइजर में ट्रांसफार्मर प्रयोग में आता है? ए ऑटो ट्रांसफार्मर, बी करंट ट्रांसफार्मर, सी पोटेशियम ट्रांसफार्मर, डी उपयुक्त सभी। सही जवाब है ऑप्शन ए ऑटो ट्रांसफार्मर। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? ए 11, बी 12, सी 13, डी 15। सही जवाब है ऑप्शन ए 11। गेटी थिएटर किस वर्ष खोला गया था? ए 1884, बी 1886, सी 1887, डी 1889। सही जवाब है ऑप्शन सी 1887।
हैलोजन लैंप का प्रयोग मुख्य रूप से कहाँ किया जाता है? ए, खेल के मैदान में, बी, पार्क में, सी, हवाई अड्डे पर, डी, उपर्युक्त सभी में। सही जवाब है ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी में। आर्थिक सुधार संबंधी नवीन आर्थिक नीति कार्यक्रम कब शुरू हुआ? ए, जुलाई 1980, बी, जुलाई 1992, सी, जुलाई 1991, डी, जुलाई 1995। सही जवाब है ऑप्शन सी, जुलाई 1991। किसी क्षेत्र विशेष में किसी जीव जाति के सारे सदस्यों के जीन बनाते हैं आबादी का? ए, जीनोटाइप, बी, जीन पूल, सी, जीन प्रवाह, डी, फिनोटाइप। सही जवाब है ऑप्शन सी, जीन प्रवाह। जूट उत्पादन में सबसे प्रचुर प्रदेश कौन सा है? ए, पश्चिम बंगाल, बी, ओडिशा, सी, केरल, डी, तमिलनाडु। सही जवाब है ऑप्शन ए, पश्चिम बंगाल। केंद्रीय सहकारी बैंकों की स्थापना किस स्तर पर हुई है? ए, राज्य स्तर पर, बी, जिला स्तर पर, सी, राष्ट्रीय स्तर पर, डी, ब्लॉक स्तर पर। सही जवाब है ऑप्शन बी, जिला स्तर पर। बल्लभगढ़ के अंतिम राजा का नाम बताइए जो कि सन 1857 के स्वतंत्रता संग्राम में शहीद हुआ था। ए, मेहर सिंह, बी, नाहर सिंह, सी, विजय सिंह, डी, प्रताप सिंह। सही जवाब है ऑप्शन बी, नाहर सिंह। निम्नलिखित में से किस स्थान पर जी गुरुत्वाकर्षण का मान सर्वाधिक होगा? ए, भूमध्य रेखा पर, बी, अंटार्कटिका के कैंप में, सी, माउंट एवरेस्ट की चोटी पर, डी, कुतुब मीनार के ऊपर। सही जवाब है ऑप्शन बी, अंटार्कटिका के कैंप में।